नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना नया टॉपिक, जिसका नाम है लेसन नंबर 5 द स्नीज। तो एक छोटी सी कहानी है, तो सुन लीजिए। ये कहानी किसकी है। सर्बिया को एक छोटा सा अधिकारी है ना। और उसको ओपेरा देखने का बहुत ज़्यादा शौक है। क्या देखने का? ओपेरा। ओपेरा एक प्रकार का नाटक कहलाता है, जो कि ओपेरा थिएटर में देखा जाता है, यानी कि ओपेरा नाट्यशाला में देखा जाता है। तो वहाँ पर एक बार एक घटना हो जाती है कि उसे है ना छींक आ जाती है। और छींक को क्या को बोलते हैं? स्नीज। ये वाला जो शब्द है इसको बोलते हैं छींकना। पाठ का नाम ही है द स्नीज, यानी छींकना। ठीक है ना। तो वो है ना ओपेरा हाउस में जब ओपेरा देखता है तो छींक देता है। और जब वो छींकता है ना तो उसकी जो गंदगी है एक बूढ़े आदमी के ऊपर चली जाती है। तो वो चारों तरफ देखता है कि मुझसे कोई गलती तो नहीं हो गई है। तो जब वो गलती उसको एहसास होता है कि सामने वाला व्यक्ति उससे परेशान है और वो है ना एक गंजा आदमी रहता है, तो वो अपने गंजे को ऐसे पहुँचता है तो उसको शर्मिंदगी महसूस होती है और वो उससे माफ़ी मांगता है कि सर मुझे माफ़ कर दीजिए। और वो कौन था? जनरल विजालॉफ। कौन था? जनरल विजालॉफ था। ठीक है ना। लेकिन उसको है ना तब भी है ना आत्मसंतुष्टि नहीं होती है कि मैंने गलती की है। मैं उसे समझाऊंगा कि मैंने ये जानबूझकर नहीं किया है। और फिर वो 2-3 बार और माफ़ी मांगता है, लेकिन वो उसको नज़रअंदाज कर देता है कि चलो कोई बात नहीं भाई, हो गई गलती। उसके बाद फिर वो घर जाता है। तो घर पर वो है ना सारी घटना अपनी पत्नी को बताता है। पत्नी भी उसे सलाह देती है कि भाई आपको माफ़ी मांगनी चाहिए। तो फिर से वो है ना उस जनरल बिजालॉफ के पास जाता है। तो वो उससे माफ़ी मांगता है। तो उसको है ना गुस्सा झिझक होती है, तो वो भगा देता है ना। और फिर उसके बाद है ना वो पत्र लिख करके फिर एक बार और जाता है। तो इस बार उसको भयंकर गुस्सा आ जाती है जनरल बिजालॉफ को। जनरल बिजालॉफ को गुस्सा आती है तो वो है ना उसको देख करके डर जाता है और उसके हाथ पांव काम नहीं करते हैं और वो गली में गिर पड़ता है। फिर लोग उसे उठा करके ले जाते हैं और सोफा पे लिटा देते हैं और वहीं पे वो मर जाता है। ठीक है ना। तो चलिए उससे संबंधित क्वेश्चन है, तो आप देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है हु वाज सर्बियाकॉफ। हु माने कौन, वॉज माने था, सर्बियाकॉफ यानी किसी का नाम है। तो सर्बियाकॉफ कौन था? तो देखो, वह था एक छोटा अधिकारी। वह था एक छोटा अधिकारी। तो वह एक छोटा अधिकारी था। अगला प्रश्न है What was सर्बियाकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस। तो सर्बियाकॉफ ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था? तो देखो, वह है ना वॉज वॉचिंग, देख रहा था। वह है ना देख रहा था आ फेमस ओपेरा, एक प्रसिद्ध ओपेरा, इन द ओपेरा हाउस यानी ओपेरा हाउस में। तो वह ओपेरा हाउस में एक प्रसिद्ध ओपेरा देख रहा था, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? व्हाट हैपेंड। व्हाट हैपेंड यानी क्या हुआ। व्हाट हैपेंड यानी क्या हुआ इन द ओपेरा हाउस यानी ओपेरा हाउस में। तो अभी बताया था ना मैंने, ओपेरा हाउस में क्या हुआ था? उसने छींक दिया। कहाँ पर? ही स्नीज्ड, उसने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन, है ना, एक बूढ़े आदमी पर। तो उसने बूढ़े आदमी पर छींक दिया। हु वाज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम, जो कि उसके सामने बैठा था, है ना, इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में। सॉरी ये क्वेश्चन मार्क लगा दिया, ठीक है। ही स्नीज्ड, उसने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन, एक बूढ़े आदमी पर, हु वाज सिटिंग, जो बैठा था, इन फ्रंट ऑफ हिम, उसके सामने, इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में। ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, व्हाई डिड सर्बियाकॉफ फील असेम्ड। सर्बियाकॉफ को शर्मिंदगी क्यों महसूस हुई, है ना। असेम्ड का मतलब होता है शर्मिंदगी और फील यानी महसूस होना। तो उसको शर्मिंदगी क्यों महसूस हुई, देखिए। तो ये वाली लाइन हमने यहाँ लिख दी है, कोई अलग से नहीं है, ये लाइन यहाँ लिख दी। देखिए, ही स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन हु वाज सिटिंग, है ना, इन फ्रंट ऑफ हिम, इन फ्रंट ऑफ हिम लिख दिया ना। तो वही के वही लाइन मैंने यहाँ लिख दी। तो उसने एक बूढ़े आदमी पर ओपेरा हाउस में छींक दिया था जो उसके सामने बैठा हुआ था। फिर क्या हुआ? द ओल्ड मैन यानी कि बूढ़ा आदमी बाइट
बाल्टी का मतलब होता है पहुंचना, पहुंचना है। ही जो बाल्ट, बाल्ट माने गंजा होता है, क्या होता है गंजा। स्पॉट माने जगह, तो जो गंजी जगह थी ना उसकी, तो उस पर है ना उसने छींक दिया था, तो वो उसको पहुंच रहा था। तो जब वो पहुंच रहा था तो उसको अपने आप में शर्मिंदगी महसूस हुई, है ना। सो इसलिए ही फेल्ट असेम्ड, इसलिए उसे शर्मिंदगी महसूस हुई, यानी उसने गलती कर दी थी ना, तो इस वजह से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। हु वाज द पर्सन, हु माने कौन, वाज माने था, द पर्सन यानी व्यक्ति, ऑन होम जिस पर उसने छींका था, सर्बिया कॉफ स्निफ्ड जिसके ऊपर उसने छींका था। तो उसका आंसर क्या है, जनरल बिजालोव। तो जनरल बिजालोव वह व्यक्ति था जिसके ऊपर उसने छींक दिया था। तो हु की जगह पे क्या लिखना है, जनरल बिजालोव। बाकी जे की तय आप उतार दें, क्वेश्चन मार्क नहीं उतारना, ठीक है ना, यहाँ पे डॉट लगाना। देखो जनरल बिजालोव वॉज द पर्सन ऑन होम सर्बिया कॉफ स्निफ्ड। जनरल बिजालोव वह व्यक्ति था जिसके ऊपर सर्बिया कॉफ ने छींक दिया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। What did Serbia cop think after sneezing? After sneezing यानी छींकने के बाद, सर्बिया कॉप यानी सर्बिया कॉप, थिंक यानी सोचा, व्हाट माने क्या। तो छींकने के बाद सर्बिया कॉप ने क्या सोचा, तो देखिए ही थॉट उसने सोचा, दैट माने कि ही मस्ट अपोलोजाइज उसे माफी मांगनी चाहिए। उसने सोचा कि उसे माफी मांगनी चाहिए। अगला क्वेश्चन, What did Serbia Cop's wife advise him? सर्बिया कॉप्स वाइफ यानी सर्बिया कॉप की पत्नी ने, एडवाइस माने सलाह दी, हिम यानी उसे, व्हाट माने क्या। तो उसकी पत्नी ने उसे क्या सलाह दी, तो देखिए उसके उत्तर में हिज वाइफ यानी उसकी पत्नी ने, एडवाइस माने सलाह दी, हिम यानी उसे, दैट माने कि, ही मस्ट गो उसे जाना चाहिए, एंड अपोलोजाइज और माफी मांगनी चाहिए, हिम यानी उससे, उससे यानी जनरल बिजालोव से। किससे, जनरल बिजालोव से, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं इसके बाद के वाले क्वेश्चन। तो देखिए उसके बाद वाला क्वेश्चन है, वाई डिड सर्बिया कॉप डाई। वाई यानी क्यों, सर्बिया कॉप यानी सर्बिया कॉप, डाई यानी मर गया। तो सर्बिया कॉप क्यों मर गया, तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। ही वॉज हॉरिफाइड, वह डर गया था। ही यानी वह, हॉरिफाइड माने डर गया, वाज माने था, वह डर गया था। टू सी यानी देखकर, जनरल यानी जनरल को, सो एंग्री यानी बहुत गुस्से में। तो वह है ना जनरल को बहुत गुस्से में देख करके डर गया था। समथिंग यानी किसी चीज ने, समथिंग यानी किसी चीज ने, ब्रोक यानी तोड़ दिया, इनसाइड यानी अंदर से, हिम यानी उसे, यानी किसी चीज ने उसे अंदर से तोड़ दिया। किसे, सर्बिया कॉप को, है ना। ही स्टम्बल्ड यानी वह लड़खड़ाया, थ्रू द डोर यानी दरवाजे पर, तो वह दरवाजे के पास गया होगा, तो वहां पे लड़खड़ा गया, है ना। हाथ पांव कांपने लगे थे, डर लग रहा था, तो इस वजह से हाथ पांव भी काम नहीं कर रहे थे। तो वो ही स्टम्बल्ड वह लड़खड़ाया, थ्रू द डोर यानी दरवाजे पर, एंड फेल और गिर गया, इनटू द स्ट्रीट यानी गली में, स्ट्रीट माने गली, तो वह गिर गया गली में बेचारा, है ना। ही क्रोल्ड वह रेगा, रेंगना होता है बेटा, रेंगना एक प्रकार का, तो ऐसे घिसट घिसट के चलते हैं उसको है ना क्रोल्ड बोलते हैं। ये लेसन नंबर 2 में भी अपन ने पढ़ा था, द फर्मेंट डिटर्मिनेशन, वो छोटा सा बालक जो जल जाता है, उसके बारे में पढ़ा था ना। हाँ, तो फर्मेंट डिटर्मिनेशन से वो है ना चलना भी सीख लेता है। चलिए, ही क्रोल्ड वह घिसट के चला, अलोंग द पेवमेंट यानी फुटपाथ पर, तो इसका मीनिंग क्या होता है, फुटपाथ जहाँ पे है ना आदमी चलते फिरते हैं। चलिए, ही वॉज टेकन होम, उसे घर ले जाया गया। अब उसकी काबिलियत नहीं थी कि वो घर चला जाए, तो कुछ आदमी उसे ले गए, तो उसे घर ले जाया गया। ले डाउन ऑन सोफा, उसे सोफे पे लिटाया गया, एंड डाई और वो मर गया। तो बेचारा बहुत चिंता में है ना, गुस्से में देख लिया तो वो भयंकर चिंतित हो गया, इस वजह बेचारा चला गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। राइट डाउन यानी कि लिखिए, सम ट्रेड यानी कुछ विशेषताएं, सम यानी कुछ, ट्रेड्स माने विशेषताएं या फिर लक्षण, ठीक है ना। ऑफ सर्बिया कॉप यानी सर्बिया कॉप के,
कैरेक्टर माने चरित्र के, इन यूर वर्ड्स यानी अपने शब्दों में। तो अपने शब्दों में सर्बियाकॉफ के चरित्र का चित्रण कीजिए, यानी कि उसे हमें उसकी विशेषता बतानी है कि वो क्या था। तो चलिए देखते हैं। दे आर तो वे हैं, तो वे विशेषताएं ये हैं। देखो पहली, ही वॉज आ माइनर ऑफिशियल। ही यानी वह, वॉज माने था, ए माने एक, माइनर माने छोटा, ऑफिशियल माने अधिकारी। तो वह एक छोटा अधिकारी था। ही वॉज सैम्पल बाय शर्मिंदा, है ना, कंफ्यूज्ड यानी संदेहशील, है ना, एंड एंजियस यानी चिंतित यानी चिंतातुर। तो वह एक, है ना, शर्मिंदा, है ना, संदेहशील और चिंतित व्यक्ति था। अगला क्वेश्चन, ही हैड फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस। उसमें पश्चाताप की भावना थी। उसमें पश्चाताप की भावना थी। ठीक है ना। अगला पॉइंट है, ही वॉज वरीड। वह चिंतित था। अबाउट माने के बारे में, थिंग्स माने वस्तुओं के, ही हैड डन जो उसने की, यानी जो भी उसने कर्म किए थे वो उनके बारे में चिंतित था, यानी जो भी वो काम करता था उसके बारे में हमेशा चिंतित रहता था। ठीक है ना। अगला देखिए पॉइंट, ही वॉज फॉन्ड ऑफ ओपेरा। ही यानी वह, फॉन्ड ऑफ यानी शौकीन, वॉज माने था, ओपेरा माने ओपेरे का। तो वह, है ना, ओपेरे का शौकीन था, यानी उसे ओपेरा देखना बहुत ज्यादा पसंद था। ओपेरा माने एक प्रकार का नाटक होता है। चलिए अगला देखिए, ही यूज्ड टू फॉलो हिज वाइफ्स एडवाइस। और वह हमेशा अपनी पत्नी की सलाह का अनुसरण करता था। किसका? अपनी पत्नी की सलाह का अनुसरण करता था, यानी उसकी अपनी पत्नी की आज्ञा को, बातों को, सलाह को मानता था। ठीक है ना। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और आपको पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही। अब मुझे बता दीजिए। नमस्कार।